कफ सिरप डेथ सत कौन कफ सिरप पी शोले आउ उठिले किडनी फेल्युअर जोगु 15 दिन में 9 शिशु जीवन जाइछि। मध्य प्रदेश छिंदवाड़ा जिला परासिया घटी एभली हृदय विदारक घटना। प्राण हरि 9 जनक मध्यरु 5 जन शिशु कोल्डेफ सेवन करथिबा बेले आउ जणे नेक्स्ट्रो सिरप सेवन करथिले। सबु शिशुंकर मृत्यु किडनी फेल जोगु होइतिबा कहा जाउछि। गत किछि दिन हैला ए अंचल छोट पिलांक थंडा काश लगी रही जहाँपर डाक्तखाना तरफ शिशु को मागणार कफ सिरप दि जाता जहाँ पी शिशु स्वास्थ्यावस्था बिगिड़ी जाइथिबा अभियोग कर अभिभावक। वर्तमान 1400 रु अधिक शिशु थंडा काशरे पीड़ित हो रही। सबु शिशु को डाक्तर स्वतंत्र निरीक्षण रखा आरंभरू डेक्स्ट्रो मेथरफान हाइड्रोब्रोमाइड सिरप सेवन जो शिशु मृत्यु घटवा अभियोग होता जो डाइथिलिन ग्लाइकॉन नामक विषाक्त केमिकाल मिसी कहुला। सिरप रे यही केमिकाल उपयोग को भारत में निषेध करा किंतु मृत्यु पछरे यही ड्रग थिबा नहीं कौन से प्रमाण मिल नथिबा सीडीएसईओ तरफ सूचना दि जाइछि। मृत्यु संख्या बढ़ुवा बेले नोडल एजेंसी राष्ट्रीय रोग नियंत्रण केंद्र बा एनसीडीसी को तदंत पाई निर्देश देइछंती राज्य सरकार। किंतु ये जो कफ सिरप टी कथा कहा जाउछि कफ सिरप सहित किडनी फेल्युअर एवं मृत्युर संपर्क कौन हो पारे यही बड़ प्रहेलिका रही बड़ प्रश्न रही जेहेतु छोट छोट पिला शिशु मान क्षेत्र में यह चित्र सामना को आसूची जहाँकि निश्चय गोटे चिंताजनक स्थिति कहीं ए प्रकार है जो घटनार गुरुत्व दृष्टि ड्रग अथॉरिटी ताकू तुरंत स्कैनर भीतर को नहीं एवं जो विषाक्त ड्रग कथा कहुला पदार्थ कथा कहुला से भितर मिसी नथिबा अर्थात जो कफ सिरप से नहीं ताहा विषाक्त होई नथिबा मध्य रिपोर्ट रे स्पष्ट भाव में जना जाइए। आम आलोचना करबा हम वरिष्ठ माइक्रोबायोलॉजिस्ट प्रोफेसर त्रिभुवन महापात्र जोड़ी। प्रोफेसर महापात्र स्वागत करिबा आलोचना को। निश्चय गोटे चिंताजनक कथा 15 दिन में 9 जन शिशु किडनी फेल्युअर रे प्राण हरिबा माने थंडा काश इत्यादि तांकर रोग थिला कफ सिरप से माने नहीं कफ सिरप सहित किडनी फेल्युअर और डेथ संपर्क कौन? मुरार बाबू देखु ये कंटामिनेशन चांसेस तो मुझे भावु नी कहीं जेते मैन्युफैक्चरिंग यूनिट अच्छी ड्रग स्पेशली गोटे जीएमपी प्रोटोकॉल फॉलो करा जाए। तो जीएमपी फॉलो न कले केबे कहीं काम भा सब कोठी सेड रे तैयारी करछन दैट्स ए डिफरेंट थिंग। रेजिस्टर्ड जो न ये थिबो तो माने जीएमपी प्रोटोकॉल तो कंटामिनेशन हमारा चांस एते नाही। बर्तमान कथा होची ए जो कफ सिरप टी एटा हला ये डेक्स्ट्रोमोर्फान हाइड्रोब्रोमाइड आज्ञा हाँ डेक्स्ट्रोमेथोप्रोफान हाइड्रोब्रोमाइड ये जो गोटे सिंथेटिक ड्रग और इटा सेंट्रल नर्वस सिस्टम रे काम करे कफ को सिरप कफ सेंटर रे काम करे कफ को सप्रेस करे। यार ड्रग इंटरैक्शन भी बेसी नहीं सामान्य किसी डिजीनेस और निद लगे टिके बांती भाया लगे यही सब हवा कथा किंतु से कहते जदि किसी गोटे तुमर आउ गोटे किसी बेमारी अच्छी ऑलरेडी किडनी थाउ कि लिवर थाउ बा अन्य किसी औषध नौकरी इंटरैक्शन हो पारे किंतु शिशु मान क्षेत्र में जेहेतु होती सिग्निफिकेंस बढ़ी अधिक माने 15 दिन में 9 जन शिशुंकर मृत्यु होता रिपोर्ट होती 1400 रु अधिक शिशु को वर्तमान सर्वेलांस रखा जाइए तेणु किसी ना किसी समस्या निश्चय रही माने आम ये सीधा सड़क भाव में जो भाई रिपोर्ट आसी माने ड्रग जो एजेंसी तरफ अंतत आमे बिल्कुल रूल आउट करि परिबा कि जे कफ सिरप जो ए कथाटी हेनी ना कफ सिरप लगी हेतिबो बट कफ सिरप सेतिपई एकदम निजे रेस्पोंसिबल नुहे किछि ड्रग इंटरैक्शन हेतै पारे ताकर प्री कंडीशन से पिलांकर काना ए तो सबुदिन ओवर द काउंटर बिक्री होची लोक किणुवे केते केते लोक खाऊथिबे ता भीतर 8टा 10टा पिला पढ़िछन माने से पिला माने कि अन्य किछि बीमारी थिबो बा
जो प्रेस्क्रिप्शन डाक्तर लिखिଛନ୍ତି या सहित अन्य ड्रग गुड़िक देइଛନ୍ତି जोटा से जानी नांती जे आसन इंटरैक्शन हम क्रॉस रिएक्शन हम क्रॉस रिएक्शन फलप्रदता तार भल हबनी तेणु ता भी होई पारे तेणु एगुड़ाक जिते जो पर्यंत आम गहन भाव जांच करवानी प्रेस्क्रिप्शन वाइज तेज जना पड़े बा से पिला मानकर पोस्टमार्टम करके जो डेथ होती न देखला जे फॉलो अप एक्चुअली हेई परिबो तेणु जो प्रश्न गुड़िक आसूची जे केमिति 15 दिन रे 9 जन शिशुंकर किडनी फेल्योर जो माने कफ सिरप नहीं थंडा काश जनित रोग रही कहीं मृत्यु हो गला डेथ सस्पेंस बढ़ी चली स्वाभाविक भाव में विभिन्न दिगरु तदंत कर आवश्यकता रही। बहुत धन्यवाद प्रोफेसर त्रिभुवन महापात्र आलोचना रही मतामत रखि।